Son, where'd you find this? And pull up in that two-door. I be flocking, I know judo. अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक एग फूड के हवाले से है कि किस तरह से एक बेस्ट एग फूड बनाया जा सकता है। तो मियारी एग फूड बनाने के लिए आपको कुछ प्रोडक्ट्स परचेज़ करने होंगे। कैल्सीलेक्स, फर्टिवेट, ऑप्टीब्रेड, ट्रॉपी मिक्स एग फूड और हैगन कंपनी का चारकोल। कैल्सीलेक्स इज़ अ बेस्ट सोर्स फॉर कैल्शियम का बेस्ट सोर्स है। फर्टिवेट फर्टाइल एग्स की रेशो इंक्रीज़ करता है। ऑप्टीब्रेड में तमाम एसेंशियल विटामिन हैं जो कि ब्रीडिंग के लिए बहुत ज़रूरी हैं। ट्रॉपी मिक्स एग फूड में तमाम बेस्ट इंग्रेडिएंट शामिल हैं जैसे कि फ्रूट्स वगैरह। और हैगन चारकोल प्रॉपर डाइजेशन में मदद करता है। एग फूड के लिए आप सबसे पहले बॉयल एग के छिलके, उसके साथ उसकी जर्दी और सफ़ेदी आप अलग कर लेंगे। और उसके बाद ये तमाम प्रोडक्ट्स ऑप्टीब्रेड, फर्टिवेट, कैल्सीलेक्स और ट्रॉपी मिक्स, हैगन का चारकोल, इनको हम इसके अंदर मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले आप ट्रॉपी मिक्स एग फूड के 2 से 3 स्पून आप निकाल लें। ध्यान रहे कि उतना ही आप एग फूड निकालें जितने आपके पास बर्ड्स हों, और 2 से 3 घंटे के अंदर आपके बर्ड्स ये ख़त्म करने। ट्रॉपी मिक्स एग फूड निकालने के बाद आप इसके अंदर ये रस और ब्रेड जो कि हमने ग्राइंड किए थे वो आप इसके अंदर डाल लें। उसके बाद आप एग शेल, छिलके जिसको कहते हैं, वो भी आप निकाल लें। और फिर अंडे की जर्दी, उसके साथ फिर अंडे की सफ़ेदी भी। ये तमाम चीज़ें मैंने क्रश करके रखी हुई थी छोटे छोटे पीसेस में। तो ये आप तमाम चीज़ें निकाल लें। निकालने के बाद आप इसमें फर्टिवेट जो कि फर्टिलिटी को इंक्रीज़ करता है, इसके 2 से 3 स्पून आप जो है इसको निकाल के इसके अंदर डाल लेंगे। ध्यान रहे कि ज़्यादा क्वांटिटी आप ना ही यूज़ करें इनकी, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मैंने 2 से 3 स्पून इसमें मिक्स कर दिए। फर्टिलिटी बर्ड को एग्रेसिव भी करता है। अगर आपके बर्ड लेइंग कर दें या ब्रीड पर हों तो ये फर्टिवेट ना यूज़ करें। कैल्शियम के लिए आप कैल्सीलेक्स यूज़ कर सकते हैं। इसके 2 से 3 स्पून आप इसी एग फूड के ऊपर डाल लें, मिक्स कर लें। और इसी तरह फिर ऑप्टीब्रेड ब्रीडिंग के लिए जो एसेंशियल विटामिन्स बर्ड को रिक्वायर्ड होते हैं वो तमाम इसमें है। सेम प्रोसीजर है, इसके भी 2 से 3 स्पून आप निकाल के इसमें डाल देंगे। उसके बाद हैगन कंपनी का जो चारकोल है जो कि इनके हाजमे को बिल्कुल ठीक कर देता है, वो आप थोड़ा सा निकाल लें। निकालने के बाद इस तरह से आप थोड़ा सा एग फूड के ऊपर छिड़क दें। छिड़कने के बाद आप इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें और अपने बर्ड्स को सर्व करें। आप देख रहे हैं कि किस तरह से बर्ड्स इंजॉय करके एग फूड खा रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। मज़ीद वीडियोज़ के साथ मैं हाज़िर होता रहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।